उड़ते समय प्लेन की स्पीड क्या होती है, क्या आपको पता है? आपने कभी न कभी प्लेन में सफर किया होगा। उड़ते समय प्लेन की स्पीड औसतन 600 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इस हिसाब से देखा जाए तो यह स्पीड बुलेट ट्रेन के लगभग दोगुनी होती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि लैंडिंग करते समय प्लेन की स्पीड कितनी होती है? चलिए हम आपको बताते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। प्लेन जिस स्पीड में लैंडिंग करता है वह बुलेट ट्रेन के लगभग बराबर होती है। लैंडिंग करते समय प्लेन की स्पीड औसतन 250 से 300 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास होती है। इतनी अधिक स्पीड में प्लेन को कार या ट्रेन की तरह ब्रेक लगाकर नहीं रोका जा सकता है। प्लेन को रोकने के लिए विंग्स और इंजन का इस्तेमाल किया जाता है और कई तरह के एयरबैग्स का भी इस्तेमाल किया जाता है। क्या आपको यह पता था? हमें कमेंट में जरूर बताइए। धन्यवाद।